अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्ते सत श्री अकाल वनकम केम छो। आज मैं एक बहुत खास मकसद के लिए मैं आई हूँ। आई हैव कम टू टॉक अबाउट अ वेरी इम्पोर्टेंट टॉपिक, दैट इज अबाउट द फ्रॉड कंपनीज। Let me bring to the notice of all the ministers, the judges, the competent authorities, the ACs who are all working hard to get our hard-earned money back, that we haven't got a single penny yet. Let it be the fraud company called Ambient, the Ambient company was run by the fraud called Farid and his sons frauds Uzair and somebody blah blah blah. Second, Ala Ventures started by Chor Nadeem and his fraud associates. Very most the biggest fraud which was done to loot the investors, the victims, was what is his name, Chor Fraud Mansoor Khan, IMA fraud Mansoor Khan. Now I just want to bring to the notice of the government that investors are suffering, running from pillar to post. Many have committed suicide. Many have lost their jobs. Many are, they have invested the hard-earned money to get some profit. And in return, What we have got? We have got nil, bullshit, nothing we have got. Let me talk about Ambient. Ambient also, we have already submitted our documents to the CCB office. Till now, we haven't got any type of justice. All also, we submitted our documents. Till now, we haven't got any justice. IMA, biggest fraud done by that fraud Mansoor Khan. Till now, we haven't got any justice. I just want to know, when are we going to get justice? When are we going to get our hard-earned money? You know how much we people are suffering here? We don't have money to eat food. We are running in debts. We don't have money to buy groceries. Why the government is silent? Why the judges are not giving the proper judgment? Why the investors haven't got justice? We still haven't got any justice. When are we going to get justice? Is it that Tariq pe tariq, and all the investors till that will forget that they have even invested the hard-earned money in these fraud companies? Or is it that you are supporting the frauds? Or you people have all are the same? Everybody is supporting these fraudsters who have looted n number of investors, thousands and lakhs of investors. Crores of money they have looted, this Ambient, Ala, IMA, all these fraud companies. When are we going to get justice? When are we going to get our hard-earned money? Is it that when we die we are going to get our hard-earned money? We are going to get justice? Or is there no justice here? We are suffering here. We need our hard-earned money back. It's almost 3 years now, still that IMA money is not come to our accounts.
When are we going to get justice? Due to corona, we don't have proper jobs. How should we run our household? How should we run our house? Whatever money we have invested, at least you can return our money, that money back. And I have heard that that fraud Mansoor has filed a case telling that investors who were there with me in my when मेरे प्रो क्या मेरे नफे में साथ दिए तो मेरे नुकसान में भी तुम्हें साथ देना. व्हाट डू यू मीन बाय दैट चोर मंसूर खान? हाउ कम यू टेल दैट? यू हैव नॉट गिवन योर हार्ड एंड मनी. यू हैव नॉट गिवन योर हार्ड एंड मनी टू द इन्वेस्टर्स. यू हैव रोलिंग कर को तू चोर मंसूर खान रोलिंग कर को तू हमारा पैसा हम ना प्रॉफिट दिया सो. तू ये नहीं बोल सकता कि मेरे नफे में कैसा साथ है मेरे नुकसान में भी साथ नहीं कर साथ देना कर को. गलत बात कर रहा है सो तू चोर मंसूर खान. हमारे मेहनत के पैसे हमारा खून पसीना एक कर को हमें डाली से पैसे. तू कैसा केस डालता है कैसा रे डालता है चोर फ्रॉड. और जो भी फ्रॉड वो फ्रॉड का सपोर्ट कर रही जहन्नम में जाती कीड़े कीड़े पड़ को मरती. कोई भी हो मजबूरा बेकसंग का पैसा खाए सो वाले की सपोर्ट करे कीड़े पड़ को तुम ना लोगों को कैंसर आको जुजाम की बीमारी आको मरती. हमारे हजार या लोनों को मेहनत का पैसा है हमारा पैसा हम ना लौटाओ. कोर्ट को चले गए हमारा केस. तो आई रिक्वेस्ट द ऑनरेबल जज टू काइंडली लुक इन टू द मैटर. Still now we haven't received a single penny from fraud companies like Ambident, Ala, IMA, etc., etc. So I request the Honorable Judge to please look into this matter and see the poor faces of the investors who have invested the hard-earned money. These frauds like Farid, Chor Nadeem, fraud Mansoor Khan, they will try n number of chances to not the to win, but don't make these fraudsters win. चोरों को जीतने मत दियो नहीं तो गवर्नमेंट के ऊपर से कोर्ट के ऊपर से जजों के ऊपर से पुलिस के ऊपर से भरोसा उड़ जाता है. मेहरबानी से हमारा पैसा हम ना लौटाओ. जब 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 को हमारे मैयता उठ रही अभी कब आ रहा है सो पैसा? तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख कब तक आ तारीख हम देखना सो. चोर मंसूर खान तुझे एक वार्निंग दे रही हूँ इज्जत से हमारा पैसा हम ना लौटा डाल. चोर फरीद चोर नदीम आला का मेहरबानी बोल रही हमें इज्जत से हमारा पैसा लौटा डालो तुम्हें सभी नहीं तो तुम्हें लोग क्या मौत मरती मालूम नहीं कीड़ा पड़कोच मरती सजा हो रही है कैंसर की बीमारी आको जुसाम की बीमारी आको मरती हमारा पैसा खाने वाले और उनको सपोर्ट करने वाले उन्हों तो कभी भी आगे बढ़ते नहीं कीड़े पड़कोच मरती सो. इज्जत से हमारा पैसा हम ना लौटाओ. क्या 3 साल 4 साल हो ना पैसे हम ना हमारे पैसे हमारे अकाउंट में आने. मंसूर खान केस डालता है तो कैसा केस डालता है कैसा केस डालता है उन्हें इसके इसके जेब से डाले नहीं इन्हें. मेरे नफे में साथ रहता मेरे नुकसान में भी साथ देना का तो तेरा क्या भी नुकसान हुआ नहीं इन्वेस्टर का नुकसान हुआ सो तू इन्वेस्टर का पैसा रोलिंग कर को तू इन्वेस्टर को देता था सो नफा प्रॉफिट तेरे जेब से क्या भी दिया नहीं. वार्निंग पूरे बोल रही फ्रॉडा इज्जत से मेहरबानी से फ्रॉड फरीद फ्रॉड नदीम फ्रॉड जितने भी फ्रॉड इन्वेस्टर कंपनियों के फ्रॉड आई मेहरबानी से हमारे पैसे लौटा डालो नहीं तो तुमने कुत्ते की मौत मरती तुम्हें. खैर ये बोलना था और मैं जजांग को भी रिक्वेस्ट कर रही हूँ मेहरबानी से हमारा पैसा हमना लौटाने में हमना मदद करो. चोरांग की सपोर्ट नको करो. पुलिसांग को भी रिक्वेस्ट कर रही हूँ इनको सपोर्ट मत करो. गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट कर रही हूँ ये चोरों को फ्रॉडों को सपोर्ट मत करो. बदवा लगती है गरीबों की मजबूरों की बदवा लगती है तुम ना लोगों को अगर चोरों का सपोर्ट कर रही तो.
खैर आई जस्ट वॉन्ट टू बोलने के वास्ते बहुत है लेकिन आई डोंट वॉन्ट टू मेरा खून मैं नहीं जलाना चाहती। ऑलरेडी मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो को मैं अब भी सीधा उको बैठी हूँ मैं, लेकिन मेहरबानी से हमारा पैसा नहीं लौटाए तो कुत्ते की मौत मरती बोल रही हूँ मैं। हमारा मेहनत का पैसा इज्जत से हम ना लौटा डालो, हमारे सब्र का इम्तिहान न खोलो। आई एम रिक्वेस्टिंग हाथ जोड़ को रिक्वेस्ट कर रही हूँ गवर्नमेंट से, हाथ जोड़ को रिक्वेस्ट कर रही हूँ जज जान से, मेहरबानी से हमारे सूरत ना देखो, हमें बहुत मजबूर आई, हमें गलती करे बेवासी फ्रॉड कंपनी हमें भरोसा करको अल्लाह मौला बिस्मिल्लाह करको इन लोग अल्लाह के नाम पर हम ना लूटे, हमें बहुत बड़ी गलती करे बस हमारा पैसा हम ना लौटा तुम्हें लोगा मिल को। सो दिस इज़ अशर रहमान हियर साइनिंग ऑफ फ्रॉम आयशू के व्लॉग्स। आई एम वेटिंग टू गेट जस्टिस वेरी सून फ्रॉम द कोर्ट। चलती हूँ, दुआओं में याद रखो। जय हिंद।